तऊ रेण गयो फिर है तऊ ओ तऊ तऊ ओ तऊ अरे बेटा के को प्रतिबंध पड़े हो। अरे के करा यार। ओहो रेण तो मानने तो कोनी के बात होगी बेटा। मैं परसों धना चितने समझाई गयो बारह बड़त है नारी खड़ी थे पता का हो जाए खेत का नहीं तो बेटा के करा मैं करे एक बार जाया वहाँ खेत के वहाँ खेत में मुसाना में जाना रहो रे हुई है। अरे बेटा के करा तो वो कोनी जी कौन टिक्यो मेरो और तबीयत पानी कुक रहा है। तबीयत पानी ना रे मेरे तो कोसारो पड़े नहीं। मैं तो एक और दवाई ले आयो फिर और दवाई किसी लिए डने और के और तो बेटा मैं तुम बता तो दिमड़ के दिखाइए ना बताइए ना कहने ठीक है के अरे या के लिए डने आ चलू करिए बेटा मैं तो अरे आ सारो माड़ी चीज दप गए। अरे बेटा चल जी तेरी खांसी बेटा खांसी की बात करे लोगों की जमीन चल गई मेरी खांसी क्या चीज है बेटा। अरे तो आ शरीर ने खराब करे इया के हां किडनी सारों को खराब हो जाए वो आधी मौत मरे वो। ओ आधी तो के हो रही है बेटा ले बुलंदे किसी दारू है। यो काम ठीक करियो थे या कोनी काम की चीज है। हाँ बेटा ठीक कह तू और ना मंगाइयो या ना पी करो वे ना आपा फेंक दी बस फेंक दी आपा कौन पिया ही बोझू अब बर्त में ना दिखड़ी बार ना आराम करो आपने ठीक है। बर्त में तो बेटा जीड़ो कर्जा जमा जाया हूँ कौन नहीं जावा नहीं जीड़ो लिख जाए वो। हाँ तेरी बात ही ठीक ही है बेटा कौन नहीं जावा ही मैं तो चलूं। हाँ बेटा तू जा ठीक और मैं करूँ फिर आराम है। अरे छोटी छोरो कौन दिख खट्टा गयो बटो दिन के कोई कौन गयो रोटी राटी बेर को नहीं खाई है कौन खाई फोन करके पूछा कि तो चले लो। योगा मायाले दिंगागा फोन करे बेटे मुझे। हेलो अरे छोरा खट्टा है रे मैं तो बाबा खेत में आ गयो। क्या बजे सी गयो तो 12 बजे सी के बात होगी रे छोरा। बात बूत की को नहीं यही मैं बतारली बीननी में बैठा कोई टेलीविजन देखने ना गया। हाँ फिर हाँ बे मैं यहाँ बता भाई क्या एक सफल आदमी ला रहा है एक लुगाई को हाथ हुआ है तो मैं बहन कहो आपा देख कितना सफल आदमी हो रहा। हाँ मैं कितो सफल हूँ तेरी वजह हूँ कह तेरो ही हाथ है मेरे गेला। तो बा बोली हाँ यह बात तो है ही। तो मेरी यहाँ थोड़ा सा लालच सो आ गयो मन में। मैं बहन बोली ओ एक लुगाई हूँ इतना सफल हो रही हूँ जी तो करा एक और लिया वहाँ कितना सफल हो जावा। अच्छा अच्छा फिर बाबा सफलता को तो बेरो को नहीं मन मैंने कोई मारियो हो नाम लेता ही कुछ हो ना थे कानी दुख है। मैं तो बैन टाइम रात ने 12 बजे चक जोड़ियो खेत में आ गयो मैं बाद में घर ही कौन गयो। तो तुम जाना काम ही सही करे है आजा घरे आ जाइब। ठीक है बाबा आऊँ मैं ही आऊँ घर का नहीं। हाँ ठीक है थे रोटी पानी खा लियो के। हाँ मैं खाली रोटी समझाइयो बोडली मैं थाली बोड़ी नहीं किमी थे कदे मैंने और मारे मैं फिर आऊँ कौन वो कदी कोई बात नहीं हो रही है। आजा रोटी खा ले बन रही है। ठीक है बाबा। हाँ ठीक है। अच्छी जमीर है। तो भाई अगर थाने वीडियो पसंद आए तो भाई चैनल ने लाइक कर दियो वीडियो सब्सक्राइब कर दियो। अरे वीडियो लाइक होगी चोर है। भाई वीडियो लाइक कर दियो चैनल को सब्सक्राइब कर लियो और कमेंट में बंद करा क्या कर कौन सा और घंटे का निशान दबा दियो। अरे एक बात बताऊंगे घंटा का निशान है तो एक बात बताऊंगे लुगाई मार सी बहुत लाला। देख लियो घंटो निशान बोला लड़ो बटन है नहीं सब्सक्राइबर हो नहीं दबियो तो लुगाई मार सी बहुत है। ठीक है राम राम मिलांगा बाद में नई वीडियो खातिर सब्सक्राइब कर लिया।